संत के आश्रम में कभी दासी नहीं होनी चाहिए। और चोर को कबाऊ खांसी ने भाव चढ़े। बताओ कौन चोर को खांसी चल गई, जब आई के वो कूदो दीवालो, जब आई के ठसका घा लगाओ तो इतने लठ दे घर भर के उठ के। संत श्री माधव दास जगन्नाथ जी के बड़े अनन्य भक्त, भगवान रात में मंदिर में से निकल के माधव दास के संग खेलते। इतने ऊंचे संत थे माधव दास, सखा भाव होगा तो। एक दिन भगवान और माधव दास जी बैठे थे मंदिर के पीछे। भगवान बोले के माधव, अरे हमारे मन में कछु इच्छा है। माधव दास जी बोले जय जय, बताओ क्या बात है। भगवान बोले कि माधव हमें कटहल खाने हैं। अरे माधव दास जी बोले जा कछु बड़ी बात है। जगन्नाथपुरी को राजा हमारा चेला और वो के बगीचा में कटहल ही कटहल लगे, हम कह दें। भगवान बोले कि देखो माधव, अगर वो राजा यहाँ सुदेव विवाह हो तो मंदिर ने पहुंचवा दे तो भोग में। और सही बताएं रे माधव, हमने बहुत दिनों से चोरी नहीं करी, सो हमें चोरी करने हैं। अरे माधव दास बोले जय जय, तना तो सुधर जाए। अब बताओ तुम इतने बड़े आदमी हो गए और तुम आज जा रही। भगवान बोले माधव बहुत इच्छा है रे मोरी के चोरी करके खाएं। माधव बोले तो तुम चली जा, हमने कर मानो जो काम। भगवान बोले यार कैसे मित्र हो तुम, मित्र के लाने तो काम नहीं कर पा रहे, इतनी सी मदद नहीं कर पा रहे हमारी। अब भगवान ने विवश कर ला माधव को। माधव बोले कि प्रभु पर हमने कभी चोरी करी नहीं। भगवान बोले इसका हम बता रहे, खांस क्यों भरने। बोले काय, बोले चोर को खांसी और संत को दासी, सो दो की लग गई फांसी। हाँ, संत को कभी दासी न राखो चाहिए अपने आश्रम में, अगर दुनिया से बचने और परमात्मा से बचने। तो संत के आश्रम में कभी दासी नहीं होनी चाहिए। और चोर को कबाऊ खांसी ने भाव चाहिए। बताओ कौन चोर को खांसी चल गई, जब आई के वो कूदो दीवालो, जब आई के ठसका घा लगाओ तो इतने लठ दे घर भर के उठ के। बताओ नहीं है। माधव बोले तो ने खांस है, चलो। पहुंच गए रे बगीचा में रात में दो ही जने। अब भगवान बोले माधव तुम चढ़ो पेड़े पे। माधव बोले काय, अरे बोले वाह तुम कबाल बच्चों चढ़े हो, हम तन्नक से तुम बूढ़े, तुम्हें मन से नहीं लग रही। अरे माधव चढ़ गए, डगार पे बैठ के खूब जोर से बोले काय जय जय, कौन सो टोल लाए। भगवान बोले जोर से नहीं बोल रहे। अरे बोले तुमने जा कही थी कि खांस क्यों ने, हम खांसे कहाँ हैं। जहां कही कि काय जय जय, कौन सो टोर है। चौकीदार उठ गए, घेर गए बे तो पेड़ो। भगवान तो अदृश्य हो गए, अंधियार हुआ तो चार छतोदायन में लठ फेले और हाथ गोड़े बांध के बैठा ला। भगवान चले गए। माधव ने कही विधवा गए हमें, तुम तो अदृश्य हो गए। सवेरे सवेरे जंजीरों में बांध के माधव दास को ले जा रहे हैं राजा के थे। और राजा सवेरे आज तो घूम गए। राजा ने देखा कि हमारे गुरुजी वो जंजीरों में बंधे। हट खोलो। सिपाही बोले राजा साहब जो चोर आए, हट हमारे गुरुजी हैं। अरे बोले जी कठर, तुमसे जितना कहा उतना करो। जंजीरें खुली, सिपाही चले गए। अब राजा तो जाना तो बोले गुरुजी जा लीला। माधव दास बोले अब का लीला। उनको कठर खाने जगदीश को, हमें चोरी करवाई, खुद भाग गए, हमें लठ गले। ठीक है गुरुजी कोई बात नहीं, क्षमा हम चाह रहे सिपाहियों की तरफ से भी छीन नहीं पाए। दूसरी रात में फिर मिले मंदिर के पीछे भगवान। भगवान बोले और माधव का है हाल, कैसी रही। माधव ने पीठ बताई कि जीप में देखो इतने घले हैं रात में, मनो अपन भी गुरु आए,
कच्चे चेला नोई। भगवान बोले बहुत कुटे। माधव बोले कुट भले गए, मनो काम वो कर के लिए आया कि तुमने करवा पे जिंदगी। अब मित्रता को भाव बन गओ। तो बोले ऐसो का काम करवा के ले आए? बोले हम जो कटहल को बगीचे ही तुम्हारे नाव करवा के ले आए। हमने राजा से तुम्हें को लिखवा दो कि जो तुम्हें जो कहा पर काय जे तुमने कुटवाओ बहुत। भगवान बोले एक बात बताओ माधव, जब तुम में इतने लठ घले तो तकलीफ तो भाई हो जाए। बोले हाँ जे चाबी हम तो सोच ही नहीं पाए। मारो ने हमें बहुत तकलीफ नहीं भाई, हमें 1 इंच। बोले काय? भगवान ने पीछे से अपना पीतांबर उठाओ। बोले माधव निशान तुम्हारी पीठ पे आ रहे थे, पर वो कष्ट हम सह रहे थे। ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि हमारे भक्त कुट जाएं और हम देखा। माधव चरण पकड़ लाए प्रभु के। धन्य है प्रभु तुम्हारी लीला। भगवान बोले देखो माधव, जितने लठ तुम्हारी पीठ पर पड़े हैं उतने निशान हमारी पीठ पे आए हैं। तुम्हें सिर्फ निशान आए हैं, तकलीफ तो सब हमने सही है माधव। तो वो कटहल का बगीचा माधव के द्वारा भगवान को भेंट कर दिया। उसका पैसा साल में एक बार भगवान अपने माता पिता की श्राद्ध में खर्च कर सकते हैं।